नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। और दोस्तों आज हम बताएंगे कि बकरियों का फीडर कैसे बनाना चाहिए। दोस्तों जिस तरह से हमारे फार्म पे ये बकरियों का फीडर बना है, तो इस फीडर का बनने का राज यही है कि इस साइड में बकरियां फीडर के ऊपर ना चढ़ें और उसमें मेंगनी ना करें। अगर बकरी इसके ऊपर चढ़ के मेंगनी कर दी तो दूसरी बकरी इसको खाएगी नहीं। तो इसलिए इस तरह के फीडर बनाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। जैसे बकरी अच्छे से भरपेट खा सकती है और फीडर में से जो भी भूसा है वो नीचे नहीं गिराएगी और ना उसके अंदर ऊपर बैठ के मेंगनी करेगी। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें हमारे चैनल को, जिससे आपको अलग अलग वीडियो देखने को मिले। धन्यवाद।